पुलिसगिरी क्या होती है? कहाँ है हेलमेट तुम्हारे? कहाँ है हेलमेट? अबे हेलमेट कहाँ है बता दो। शर्म नहीं आती? यूपी पुलिस डूब के मर जाओ, डूब के मर जाओ। सही बात है, इनके ऊपर कोई रूल ना गिरे। अब नहीं बोलेंगे, अब इनके मुंह से आवाज नहीं निकलेगी। अभी दोबारा से रिकॉर्ड करना फास्ट जा। ये ऑन ड्यूटी है, ये इन पे पब्लिक के सारे रूल हैं, इनके कोई रूल नहीं है। देखो कैसे भाग रहे हैं। दोबारा रिकॉर्ड करना, दोबारा रिकॉर्ड। अरे हेलमेट कहाँ है? हेलमेट कहाँ है? हेलमेट देख जान के इन्होंने बजा लिया साइलेंस। हेलमेट बताओ, तुम्हारे लिए ये रूल्स? हाँ, पब्लिक के लिए रूल्स है, तुम्हारे लिए नहीं है रूल्स। हेलमेट कहाँ है भैया? अब नहीं सुनेगा, ये अब नहीं सुनेगा। ओ भैया हेलमेट